तो आज मैं आपको इंडिया की टॉप 4 ट्रेनों के बारे में बताने वाला हूं, जो कि इंडिया की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन और सबसे खास, जो अगर किसी भी स्टेशन से गुजरती है तो सबके फोन के कैमरे चालू हो जाते हैं उसकी वीडियो बनाने के लिए। लेकिन उससे पहले अगर आप भी एक ट्रेन लवर हो तो मैं छोटे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। और हाँ, ये टॉप 4 ट्रेनों में से आपकी कौन सी पसंदीदा ट्रेन है वो मुझे कमेंट में जरूर बता के जाना। तो पहले नंबर पर आती है तेजस राजधानी एक्सप्रेस, तो दूसरे पे आती है दुरंतो एक्सप्रेस, और तीसरे पर आती है शताब्दी एक्सप्रेस, और चौथे पे आती है राजधानी एक्सप्रेस। यह टॉप 4 ट्रेनें ऐसी जिसमें ना ही स्लीपर ना ही जनरल, ओनली एसी कोचेस है। और यह टॉप 4 ट्रेनें कुछ ऐसी है जो कि काफी सारे शहरों को आपस में जोड़ती है। आपने 4 टॉप ट्रेनों में सफर किया है कि नहीं, लेकिन एक बार जरूर से जरूर करना।